तो दोस्तों आज के दिन का शुरुआत हमारे ट्रैक्टर से होता है। दोस्तों देखने में ट्रैक्टर हमारा काफ़ी गंदा लग रहा था, क्योंकि हमने जब से ट्रैक्टर को लाया है शोरूम से आज तक काम ही कर रहे थे और काम की वजह से हम धोने का टाइम ही नहीं मिल रहा था। तो आज हम लोग जाने वाले इसको धोने के लिए। हम लोग पहुंच जाते हैं गाड़ी धोने के लिए ट्यूबवेल के पास। सबसे पहले पहुँच कर मारते हैं हम लोग पानी, उसके बाद मारते हैं कपड़ा, उसके बाद मारते हैं फिर से पानी। ट्रैक्टर को और ज़्यादा चमकीला बनाने के लिए उस पर लगाते हैं शैम्पू। चारों तरफ अच्छे से शैम्पू लगाने के बाद फिर से मारते हैं हम लोग पानी और अपना ट्रैक्टर चमका देते हैं। और दोस्तों फाइनली हमारा ट्रैक्टर धुल कर आ जाता है घर। बाकी ट्रैक्टर धोने में इन बच्चों ने काफ़ी मदद की है। और ये है हमारा कैमरा मैन। तो दोस्तों ट्रैक्टर हमारा धुलने के बाद कुछ ऐसा चमकने लगता है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नए वीडियो।